तो उस्ताद जी गुड मॉर्निंग, कैसे आप लोग? देख सकते हो ये डूसान की मशीन है 360। इसका आज आपको केबिन रिव्यू कराते हैं, केबिन की जानकारी, अंदर क्या क्या आता है, फंक्शन कैसे क्या है ना। तो चलिए देखते हैं। ये 360 डूसान का एक्सकेवेटर मशीन है, DX है, देख लीजिए। इसका एक चीज़ तो है, लोडिंग के मामले में सही है। इसका बकेट देख रहे हैं और चलती बढ़िया है एकदम। इसका लीवर जो है एकदम पानी की जैसे चलता है, आराम से, ज़्यादा लोड नहीं आता। चलिए देखते हैं। ये आ गया। ये चाबी कोई चालू रख दिया था यार, तभी तो बैटरी उतर जाती है। ये इस तरीके से कुछ है, स्पीकर वगैरह लगा हुआ है। ये फ्यूज बॉक्स हो गया। AC का देख रहे हैं, 1 2 3 4 4 वो दे रखा है पीछे। और ये गिलास, ये तो पीछे का तो कुछ ऐसा आ गया। AC फिल्टर लगा है। मशीन हालांकि पुरानी हो गई है तो इसलिए ऐसे दिखती है ना। बाकी मशीन अगर नई मशीन है ना, ये कुछ ज़्यादा ही पुरानी है इसलिए कुछ ऐसा दिख रहा। लेकिन नई मशीन है ना, वो उससे बढ़िया थी। ये सन गार्ड बोल सकते हैं, ये है ना। ये चैन मार्चिंग पैडल, ये इसका यहाँ पे, ये तो पावर का है शायद, पावर, इकोनॉमी, ऑटो, कैमरा, होम वगैरह वगैरह। ये सब कुछ है ही नहीं यहाँ पे, पुरानी है ना इसलिए। और ये इधर कुछ, ये तो वाइपर का है, ये पानी वाला वाइपर। और यहाँ पे कुछ उसका सेट ऐसा है, देख लो, है ना। ये एक्सीलेटर है। और ये मेरे हिसाब से शायद ये पानी रखने के लिए, बोतल के रखने के लिए। जय श्री राम। और एक यहाँ, ये पता नहीं ये क्या है, इसको तो मैं भी नहीं जानता। क्या बात कर रहे हैं? ये इसमें कुछ ऐसा 24 वोल्टेज जैसा बता रखा है। और ये पता नहीं इधर ये क्या है। आगे AC के लिए 1 2 3 दे रखा, 3 आगे 3 पीछे। ये लीवर, इनमें भी 3 बटन दे रखा है। शायद पावर का हो सकता है मेरे हिसाब से। और एक ये इसमें तो, इसमें भी 3 है पर 2 टूट गया है। इसमें एक हॉर्न का है, ये हॉर्न है ना। लीवर है। ये क्या है? उसको ऑन करके दिखाता हूँ आपको। इस तरीके से ऑन होता है ये। रुको जरा, सबर करो। ये देखिए, डेट भी बताता है। मशीन पुरानी है, वहाँ की थोड़ा जो सही मशीन रहती है कंप्लीट ना, वो बहुत शानदार दिखती है डूसान की। तो ये इसका केबिन बहुत पुरानी हो सकी मशीन। और ये एक यहाँ, ये शायद चार्जिंग का दिया हुआ है, मेरे हिसाब से तो वही है ना। चलिए थोड़ा बाहर से दिखा देता हूँ। ये देखिए,